ਉੱਤੇ ਜੋ ਘਟਾ ਸੀ ਚੱਲ ਪਾਣੀ ਚੜ ਗਿਆ ਬਾਹਰ ਨੂੰ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नवी वीडियो के नाल हाज़र हैं जी। यह सबाहत साहब ने तो यासीन साहब ने जी यह ट्यूबल स्टार्ट करन लगे ने जी। पीटर इंजन है 16 हार्स पावर का पुराना इंजन है जी, काफ़ी पुराना इंजन है। यह बरसीम के खेत में पानी लाने लगे ने तो पीटर इंजन स्टार्ट करन लगे ने। सबाहत साहब सैटिंग कर रहे हैं जी पीटर की। बस साहब टैंकी कितने है दी? लीक हो गई। पानी वाली टैंकी लीक है। देसी जुगाड़ है जी, वेखो जी गैलन के नाल जी फिट किया हुआ जी। है तेल वाला सिस्टम जोड़ा ना। ए पीटर जी वेखो जी 16 हार्स पावर का जी, चाइना पीटर डीजल इंजन। बस साहब किन्ने गेड़े स्टार्ट होंदा है? किते कि ज़्यादा लाने पैंदे? देख लो हुण कोई 6 महीने बाद स्टार्ट करने आ। 6 महीने बाद करन लगे। ए 4 इंच डिलीवरी है ते 4-5 का वाटर पंप है ते तकरीबन 50 फुट बोर होएगा। पानी का लैवल इत्थे साडे इलाके च 25 तो 30 फुट है। साडा दरियाई इलाका है, दरियाई तवी का इलाका है। इस वास्ते पानी का लैवल इत्थे बहुत घट है, 25 तो 30 फुट ते बोर तकरीबन 50 फुट होंदा ट्यूबल का। तेल पा ले बिच। ए वेखो जी पीटर और सामने सिकंदर साहब ने जी नक्के शक्के बन रहे हैं पानी के। यह जामन का पेड़ है जी, बहुत ही पुराना है। तकरीबन कोई 70-80 साल पुराना होएगा। सबाहत साहब ये साड़ी होश तो पहला ये साड़ी भी 35-40 साल उम्र हो गई है। इस तरह ही देख रहे हैं। अगू बरसात सीजन च फल लगना शुरू हो जाना। हाँ जी सबाहत साहब पटा लान लगे हो? इंजन डायरैक्ट स्टार्ट होंदा? सिकंदर साहब तेल पा रहे हैं जी गैलन च। हुणे तुहानूं स्टार्ट करके दिखाने आ जी। सबाहत साहब जी हवा कढ़ा रहे हैं जी। सबाहत साहब घंटे का कितना फूक छड़िया तेल? 1 लीटर 1 घंटे का ते कितनी जगह पे छड़दा? घंटे च 2 घंटे 4 कनाल दी। 2 घंटे ते 4 कनाल। क्यों बंद हो गया? खोल पानी आंदा है। हीटर बंद हो गया जी, हवा सही निकली हूँ फिर हवा कढ़ा रहे हैं। आहो पानी पै पीटर बाबा जी, पीटर बड़ा जा तू कहना पहले गेट चुप रहा पहले गेट ना नहीं है चल
ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਫੜ ਲਿਆ ਆਂਦੇ ਚੱਲ ਉੱਤੇ ਚੋ ਘਟਾਸੀ ਚੱਲ ਹਾਂ ਪਾਣੀ ਚੜ ਗਿਆ ਵੜ ਉਹਨੂੰ ਖੋਲਨੇ ਪਰ ਲੱਗੇ ਆਪੋ ਸਾਨੂੰ ਆ ਮੰਡੀ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਲੱਗੀ ਕੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ ਅੱਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਦੱਸੋ ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਮਿਸਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜਾਬ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸੋ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ ਆ ਪਾਣੀ ਚੜ ਗਿਆ ਯਾਰ ਨੋਵਰ ਪਾਣੀ ਆ ਗਿਆ ਇੱਧਰ ਪਾਣੀ ਚੜ ਗਿਆ ਲੇਟ ਹੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਲੱਗਾ 6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ